करते रहते हैं, लेकिन सरकार इस तरफ कोई ध्यान नहीं देती। आम आदमी पार्टी ने आज यहाँ पर प्रदर्शन किया है सरकार को जगाने के लिए, सोई सरकार को जगाने के लिए। अगर 10 दिन के अंदर सरकार इसकी तरफ ध्यान नहीं देती तो आम आदमी पार्टी एक बड़ा आंदोलन करेगी इसको लेकर, लेकिन आम लोगों के जो पैसे को है ऐसे वेस्ट नहीं जाने देगी। इनकलाब जिंदाबाद, बीजेपी सरकार मुर्दाबाद, किया है। और प्रशासन को ये बताना चाहते हैं कि 3 साल से पालगढ़ से जो मेरठ रोड है, NH1 रोड है, ये बिल्कुल टूटा हुआ है। आए दिन यहाँ जाम लगा रहता है, हादसे होते रहते हैं, लोग मरते हैं, लेकिन प्रशासन का कोई भी इस तरफ ध्यान नहीं है। हमने PW के पास फोन करके बोला तो कि हमारे अंडर में नहीं आता, NH1 के अंडर में आता है। उनको हमने बोला तो कह रहे कि PMW के अंडर आता है। और यहाँ का जो विधायक है जयतीर्थ 3 से 5 साल पहले रह चुका है और 3 साल अब, लेकिन वो सोया हुआ है। जनता के पास वोट मांगने तो आ जाता है, लेकिन